की आवाज़ जो कि बहुत ज़्यादा सता रही थी, तो जब चेक किया तो इस गाड़ी की हब खोली, हब का बैरिंग ज़रा चेक कीजिएगा। ये आवाज़ बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी। ये एक जंप पे लगने से गाड़ी के अंदर आवाज़ आई जो कि कस्टमर को काफ़ी परेशान कर रही थी। अभी हम इसको इंशाल्लाह क्लियर करेंगे, इसका बैरिंग न्यू डालेंगे और गाड़ी इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगी। अगर आपकी गाड़ी के साथ ऐसा मसला है तो सबसे पहले गाड़ी की बैरिंग, फिर बॉल जॉइंट, ये एक्सल, इसको आपने ऐसे ऐसे चेक करना है, आवाज़ तो नहीं आ रही। इसके बाद ये बुश लगे होते हैं, ये चीज़ें आपने चेक लाजमी करनी है। अलशीफ ऑटो केयर।